हेलो दोस्तों, हमारे इस यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं, इस चैनल पे आपको मेडिसिन की इन्फॉर्मेशन, उनसे होने वाले साइड इफ़ेक्ट को कम कैसे किया जाए और कौन सी मेडिसिन किस डिजीज़ में ली जाए, इसके बारे में आपको जानकारी मिलेगी। दोस्तों, आज हम जानेंगे कफ़ के ट्रीटमेंट के लिए कौन सी मेडिसिन ली जाए। आपको कफ के ट्रीटमेंट को समझने के लिए आपको ये समझना पड़ेगा कफ या खांसी कितने टाइप की होती है। अगर हम बात करें कफ और खांसी दो टाइप की होती है। एक होता है ड्राई कफ होता है, दूसरा दोस्तों होता है वेट कफ होता है। ड्राई कफ में पेशेंट को सिर्फ खांसी आती है और मुंह से बलगम नहीं निकलते। वेट कफ में पेशेंट को खांसी और उसके साथ साथ मुंह से बलगम भी निकलते हैं। तो ये दोनों की ट्रीटमेंट अलग अलग होते हैं। अगर हम बात करें ड्राई कफ में, तो ड्राई कफ में पेशेंट को हम लोग एंटीटसिव एजेंट दिया जाता है और वेट कप में दोस्तों हम लोग एक्सपेक्टोरेंट दिए जाते हैं। जो आज हम जिस मेडिसिन की बात कर रहे हैं उसका आपको क्लियरली दिख रहा है एक्सपेक्टोरेंट। ये आपको वेट कप में काम आती है। ये काम आती है। आप इसको ड्राई कप में नहीं दे सकते पेशेंट को। अगर हम इसके ड्रग की बात करें तो आपको इसके अंदर दिख रहे 4 ड्रग है: गिफेंसिन, ब्रोमेक्सिन, हाइड्रोक्लोराइड, टर्बिटोलिन सल्फेट और मेंथोल एक्सपेक्टोरेंट। ये आपको क्लियरली देख रहा है एक्सपेक्टोरेंट और उस मेडिसिन का नाम है, जो ब्रांड नेम है एक्सेल 18 है, इसके ब्रांड नेम है दोस्तों। अगर हम इसके कंटेंट की बात करें तो आपको इसके कंटेंट क्लियरली दिख रहे हैं। 5 ml में आपको दोस्तों गिफेंसिन 50 mg दिख रहे हैं, ब्रोमेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड 2 mg और टर्बिटोलिन सल्फेट 1.25 मिलीग्राम दिख रहा है। मेंथोल आपको 0.5 मिलीग्राम दिख रहा है दोस्तों। अगर हम इसके डोज की बात करें तो इसकी जनरल डोज है दोस्तों 5 ml एवरी हर बार दो दो बार आप इसको 5 ml ले सकते हैं। सुबह शाम को 5 ml ले सकते हैं दोस्तों। अगर हम इसको यूज़ किस तरह से किया जाए दोस्तों, अगर हम इसकी बात करें तो आप इसको लेने से पहले इसको अच्छी तरह सेक कर सके ताकि इसके अंदर जो मेडिसिन है अच्छी तरह एक दूसरे में घुल जाए। अगर उसको लेने का तरीका दोस्तों, आप क्या कर सकते हो, ऊपर की जो कैप है इसको निकाल सकते हैं और इसके अंदर आपको मार्किंग दिख रही है दोस्तों, 5 ml की मार्किंग। आप इसको 5 ml सुबह शाम ले सकते हैं इस मेडिसिन को दोस्तों। अगर हम इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसके साइड इफ़ेक्ट रेयर है। इसके साइड इफ़ेक्ट इतना नहीं है। आपको खाली साइड इफ़ेक्ट ऐसा आपको मिल सकता है कि वॉमिटिंग होने के चांसेस हो सकते हैं, और इसके साइड इफ़ेक्ट दोस्तों और नहीं है। अगर दोस्तों हम बात करें ये आपके मेडिसिन काम कैसे करते हैं, तो दोस्तों ये जब आप इसको पीते हैं तो ये आपके जो रेस्पिरेटरी ट्रैक है, माने ब्रोंकिया में जाके जो आपके बलगम में जो विस्कस फ्लूइड है उसको क्या करेंगे, तोड़ेंगे, और तोड़ने के बाद जो आपके शरीर से बाहर निकाल देंगे। तो इस तरह से ये मेडिसिन शरीर से बाहर निकालने का, जो कफ है शरीर से बाहर निकालने का काम करती है। तो इसके लिए इसको हम लोग क्या बोले थे दोस्तों, एक्सपेक्टोरेंट और म्यूकोलाइटिक एजेंट। तो दोस्तों ये मेडिसिन जो है आपको क्लियरली कट टू कट पता चल गई रहेगी कि ये मेडिसिन आप खाली इसको वेट कफ में यूज़ कर सकते हैं, ड्राई कफ में नहीं यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको मेडिसिन की इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हुई है तो प्लीज़ सब्सक्राइब योर चैनल।